रहीम। मेरे प्यारे भाई और दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मेरी वीडियो का टॉपिक है जी 16 वाल इंजन है 1.356। ये तीनों का तरीक़ाकार सेम ही होता है। तो इसका स्टार्टिंग में प्रॉब्लम है गाड़ी को, तो तरतीब से हमने सारी गाड़ी को चेक किया है, लेकिन जो है ना इसका वाल्व चेंज है। जब वाल्व चेंज हो जाए या टाइमिंग का इशू आता है या हेड गैसकेट का मसला आता है। तो आज मेरा टॉपिक इस पर है, तो वीडियो के अंत तक देखना ताकि मेरे दोस्तों को सही समझ आ जाए। और जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ बेल के बटन को नोटिफाई करना है ताकि नई आने वाली वीडियो की अपडेट आपको आसानी से मिलती रहे। जी दोस्तों, सबसे पहले हम इसको सल्फ लगाएंगे जी। सल्फ लगा के इसका वाल्व चेक करेंगे। वाल्व अगर इस तरह का प्रॉब्लम आ जाए, अगर वाल्व इस तरह की चेंजिंग आ जाए, तो आप समझ लें कि इसका हेड गैसकेट का जो है ना मसला आ गया है। तो गाड़ी को पहले सल्फ मार के चेक करते हैं जी। ये देखें, बस ये वाल्व इसका चेंज हो गया है। तो दोनों स्टॉक आपस में मिल गए हैं, तो वो गाड़ी स्टार्टिंग नहीं दे रही। अगर स्टार्ट हो जाए तो गाड़ी मिसिंग करती है। तो इसको खोलना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके कवर वगैरह ये आगे उसके लगे होते हैं, ये चीज़ें खोल के पुली वगैरह इस टाइम बेल्ट इसका उतारेंगे। इसका इंजन का पानी अगर आयल आपने बचाना है, इसका पानी का पाइप वगैरह उतार के पहले पानी को इंजन से खाली करेंगे जी। खाली करने के बाद इसका टपट कवर उतारेंगे, फिर इसकी कैमरे वगैरह खोलेंगे। साथ साथ मैं अपने दोस्तों को तरतीब से बताऊंगा। अगर इस तरह का मसला 1.356 अगर इस तरह में मसला आप इस तरीके से खोल सकते हैं। इसी तरीके से टाइमिंग के वाले से भी बताऊंगा। तो जो इसमें मसले हैं तो सारी चीज़ बताऊंगा आपको डिटेल में। आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है। तो जो खोलना शुरू करते हैं जी। सबसे पहले हमने इसका टपट कवर ओपन किया जी। ओपन करने के बाद ये कैम वाला बोल्ट आपने पहले लूज़ करना है, क्योंकि कैम पहले इसकी उतारेंगे। ये बोल्ट आपने इस चीज़ का इग्निट और एग्जास्ट की जो इसके कैप हैं वो देखने हैं जी। इग्निट वाली कौन सी है, एग्जास्ट वाली कौन सी है। तो इसकी तरतीब कैमे उतारेंगे। कैमे उतारने के बाद जितनी भी इसके साथ हेड के साथ चीज़ें लगी हुई हैं, इसकी तारें, सेंसर वगैरह, ये एयर क्लीनर, सारा कुछ खोलेंगे। खोलने के बाद ये चीज़ें उठा के इसके नीचे ये बोल्ट लगे हुए हैं एलकी वाले, ये आपको नीचे नज़र आ रहे हैं। ये खोल के हेड को ऊपर करते हैं जी। हेड को ऊपर करके फिर मैं अपने दोस्तों को बताऊंगा कि अगर इसका वाल्व फ्री हो जाए तो इस चीज़ में प्रॉब्लम आता है। जब इंजन इसका वाल्व चेंज हो जाए तो इस चीज़ में प्रॉब्लम आता है। कैम के जितने भी कैप हैं हमने लूज़ कर दिए हैं। तो एक ये जो बोल्ट है, ये आपको लाजमी चीज़ बतानी है इसकी। तो इसको आपने लॉक करना है। इधर इसको आपने लाजमी लॉक करना है, क्योंकि लॉक करेंगे नहीं करेंगे तो ये टाइमिंग इसकी आउट होने का ख़तरा होता है। ये इसको पहले लॉक करेंगे, फिर आपने आराम से इसकी तरतीब को लगाना है। जितनी भी गाड़ी हैं ये बोल्ट आपने इसको लॉक करना है। इसकी जगह बनी होती है, पहले खोलने से पहले इसको लॉक करना है। सारी चीज़ें मुकम्मल कैम वगैरह उतार दी है। एग्जास्ट खोलेंगे। सारी जितनी भी एयर क्लीनर वगैरह है, एक्सलेटर की केबल, ये सारी वायरिंग वगैरह इसकी उतार के साइड में कर दी है। आप इसके बोल्ट ये देखें सामने आ गए हैं, एलकी वाले इसके बोल्ट होते हैं। ये खोल के हेड को ऊपर करेंगे जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी ये सारी चीज़ें खोल गई हैं। एग्जास्ट भी साइड पर हो गया है। तो ये हेड के बोल्ट भी, तो ये देखें हेड अपनी जगह से अभी हिल रहा है। तो इसको अभी उठाएंगे जी। आराम से इसको उठा के साइड में करेंगे। उसके बाद ये आप गैसकेट देख सकते हैं जी किस तरीके से इसका क्रॉसिंग है। ये देखें, ये देखें। अगर वाल्व इस तरह का चेंज है तो ये देखें दो जगह से ये क्रॉस है। ये देखें, ये तो दोस्तों इसका तरीक़ाकार। जितने भी इंजन है 5A, 3A, 1.6, तो इसका तरीक़ाकार यही होगा। तो इसके लिए अगर वाल्व इसका चेंज हो गया है तो आप समझ जाएं कि इसका गैसकेट, गाड़ी की अगर स्टार्टिंग ट्रिपल है तो आप समझ जाएं कि इसकी जो है ना हेड गैसकेट का मसला है। ये आपके सामने है, ये देखें। ये इसको अभी दोस्तों इसकी तरतीब से इस तरह है कि इसको सफाई करेंगे मुकम्मल। सफाई करके उसके बाद इस गैसकेट का डालने का रखने का तरीक़ाकार, इसका ऑयल का सुराख चेक करना है। उसके बाद इसकी
गैसकेट बराबर करके फिर हमने इसका डालना है जी। वो तरतीब भी आपको दोस्तों को बताऊंगा। तो ये रहा इसका ऐड। तो ऐड खोल के ये चीज़ें जो टैपट हैं इसके आपने उल्टा नहीं रखना, उल्टा रखेंगे इसके टैपट दोबारा करने पड़ जाएंगे। तो बिल्कुल अपनी तरतीब में इसी तरतीब से रखना है इसको। अगर उल्टा भी करते हैं तो इसके नंबर लगा लें, पहले नंबर लगाएंगे तो आपको टैपट एडजस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है। फिर आप खराद वाले के पास जाएंगे, वो दोबारा तरतीब से बराबर करेगा अगर निकल गए थे। अगर नहीं निकले निशान लगा के तो उसके बाद आपने इसको तरतीब से रख लें। इग्निट के लादा, एग्जास्ट के लादा, तो उसके बाद इसका नीचे ऐड का रकमाल भी अब लगा सकते हैं। तो यही होता है दोस्तों इसका तरीक़ाकार। रकमाल पूरी तरह क्लीन करके लगा दिया है। लगाने के बाद इधर से थोड़ा सा ऐड की पोजीशन ख़राब थी तो हमने इसके ऊपर मैजिक लगाई है जी। लगाने के बाद क्योंकि इसके क्लोजिंग थी इधर गैसकेट की, साथ ही टच थी, ऑयल पानी मिक्स करने का ख़तरा होता है। तो नीचे से भी हमने इसकी सफाई कर दी है जी। करने के बाद ऑयल वाली जगह सेव की है, बोल्ट में सारी जगह रकमाल लगा के इसको अच्छी तरह क्लीन किया है। एयर लगा के जिधर काबले इसके बोल्ट टाइट होते हैं तो ऑयल लगा के स्लैग यूज़ करके इसका गैसकेट रखते हैं जी। ऑयल के सुराख का ज़्यादातर आपने ख्याल रखना है कि इसमें कोई कचरा वगैरह ये इसकी सफाई होनी चाहिए। तो जब भी गैसकेट न्यू लगाएंगे इसके साथ ही जब भी नया लगाएंगे इसका ऑयल अच्छी तरह चेक करना है। सुराख जितने भी हैं ये ऑयल वाले सुराख, तो अच्छी तरीके से चेक करके फिर आपने इसकी सुराख वगैरह चेक करके शिरक लगा के इसके ऊपर बिठा फिक्स बैठा के फिर आपने इसको टाइट कर देना। यही होता है दोस्तों इसका तरीक़ाकार। तो गैसकेट सफाई मुकम्मल हो गई है। उसके बाद शिरक लगाएंगे जी। हेड भी हमारा तैयार हो गया जी। सफाई करके नीचे मैजिक लगा दी है। लगाने के बाद इसको अभी शिलागी ये रही तो इसको लगा के इसकी सफाई करेंगे। सफाई करने के बाद इसको अपनी जगह सही तरह टाइट करेंगे जी। उसके बाद गाड़ी को टाइमिंग के बारे से बताऊंगा आपको। शिलाई को अच्छी तरीके से लगाने के बाद शिलाई अच्छी तरीके से लगाने के बाद इसको बराबर करना है जी। बराबर करने के बाद अभी ये इसमें हल्का हल्का ऑयल डालेंगे बोर के अंदर। तो ये रेडी हो गई ये दोनों चीज़ें। ये साइड की सफाई हो गई है और नीचे इसका बिस्किट अभी बराबर करेंगे जी। और जब इसकी कैम फिट करेंगे तो इसके पीछे आपको ये छोटा सा ये निशान नज़र आ रहा है। ये देखें, ये एक नुक्ता और ये दो नुक्ते आपस में आपने मिलाने हैं। ये देखें, कैम उठा के इस तरीके से इसको आपने शोल्डर में रखना है। ये पीछे आपको निशान नज़र आ रहे हैं। सबसे पहले कैम फिट करने से पहले ये आपने निशान देख लीजिए। ये तीनों निशान आपस में ये देखें बराबर होने चाहिए। फिर उसके बाद कैम को घुट के अपनी अपनी तरतीब से टाइट करेंगे। फिर उसके बाद जो टाइमिंग के आगे वाले निशान है वो लाता मैं तरतीब में बताऊँगा इंशाल्लाह। ऊपर वाला प्रोसेस कंप्लीट हो गया। अब नीचे आगे वाली फ्रंट वाली टाइमिंग अगर मैं आपको दिखा सकूं तो ये आपको छोटा सा इसका कट नज़र आ रहा है। ये देखें, कट के साथ वो कट मिला हुआ है, वो छोटा सा वो आपको नज़र आ रहा है। ये देखें, उसके साथ ही कैम वाली जो कटर है ये ऊपर की तरफ होनी चाहिए। इसमें आपने इसको 4A पर भी रख सकते हैं और 5A भी, 5E पर भी। तो उस हिसाब से इसकी टाइमिंग बराबर करनी पड़ती है। ये देखें, इसकी काटर ऊपर की तरफ है, पीछे इसका एक निशान, ये नुक्ता आपको हल्का सा नज़र आ रहा है। ये देखें, ये नुक्ता इसके बराबर होना चाहिए। ये नुक्ता 4E जिधर लिखा हुआ है
ये नुक्ता इसके बरक्स अंदर से नज़र आना चाहिए। ये देखें, ये नुक्ता सामने नज़र आ रहा है पीछे। ये इधर इसका फ्रंट जो कैम वाली टाइमिंग है, इधर आप इसकी बराबर कर सकते हैं जी। ये फ्रंट है टॉप, और नीचे वाला दो ही निशान होते हैं इसके। ऊपर वाला निशान और नीचे वाला बराबर कर दिया। टाइमिंग बेल्ट हमने चढ़ा दी जी। चढ़ाने के बाद दोबारा एक राउंड हमने दोबारा लगाया है। लगाने के बाद फिर भी निशान आपने तसल्ली से चेक करना है जी। ऊपर वाला और नीचे वाला ये देखें, बिल्कुल बराबर होना चाहिए। अब हम इसकी प्लेटें वगैरह पुली लगा के फ्रंट बेल्ट डालते हैं, उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी सेटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम गाड़ी को सलप लगाएंगे जी। हल्की हल्की रेस देनी है, क्योंकि थोड़ा सा एक्सीलेटर रखें जी। ऑयल बिल्कुल सही आ रहा है जी। ये गाड़ी अब हमारी स्टार्ट हो गई है। उसके बाद पानी बराबर करेंगे इसका। तो यही होता है दोस्तों, एक सालों से गाड़ी स्टार्ट हो गई है। तो यही होता है दोस्तों तरीक़ाकार। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है इसको लाइक करें, शेयर करें, ताकि मेरे और दोस्तों को भी इसका फ़ायदा हो। इस तरह अच्छी वीडियो आपकी खिदमत में पेश करता रहूँगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना, दुआओं में ज़रूर याद रखना जी। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।